हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज हब। प्याज का उपयोग विभिन्न रोगों के इलाज में किस प्रकार करें? प्याज स्मरण शक्ति वर्धक है। प्याज और अदरक का रस और घी प्रत्येक की एक एक चम्मच लेकर इन्हें मिला लें। फिर नित्य 2 बार कुछ सप्ताह इसे पिएं। इससे स्मरण शक्ति बढ़ेगी। दांत निकलना। प्याज के सेवन से कैल्शियम की पूर्ति हो जाती है। दांत निकलते समय कोई भी रोग हो, आधा आधा चम्मच प्याज का रस और शहद मिलाकर नित्य 1 बार पिलाने से काफ़ी लाभ होता है। पेशाब बंद हो जाए या बार बार आए तो 50 ग्राम प्याज के टुकड़े 1 किलो पानी में उबालें। इसे छानकर स्वादानुसार शहद मिलाकर 3 बार पिएं। इससे काफ़ी लाभ होगा। प्याज सौंदर्यवर्धक। नित्य प्याज खाने से रुकी सूखी त्वचा कोमल और चिकनी हो जाती है। रक्त साफ होता है। त्वचा के सारे विकार नष्ट हो जाते हैं। प्याज सौंदर्य बढ़ाता है। खांसी होने पर 1 किलो पानी में आधा किलो प्याज के टुकड़े 400 ग्राम बूरा मिलाकर अच्छी तरह उबालकर ठंडा करके छानकर 50 ग्राम शहद मिलाकर बोतल में भर लें। फिर इसे नित्य 2-2 चम्मच 4 बार पिएं। इससे खांसी ठीक हो जाएगी। काले दाग या धब्बे होने पर, शरीर में कहीं भी काले धब्बे हों, धब्बे बढ़ते ही जा रहे हों, तो नित्य प्याज का रस लगाते रहें। कालापन समाप्त हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स।